यहाँ पे काली घाट जो मंदिर है उसके भीतर में खसी बलि होता है, नारियल चढ़ाया जाता है। मैं वहाँ का वीडियो आप लोग को मैं अभी बना रहा हूँ और आप लोग को मैं फेसबुक इंस्टाग्राम में डालूँगा। आप लोग देखिए साथियों, यहाँ पे मंदिर के साथ में सारे यहाँ पे पंडित जी लोग हैं जो पूजा कराते हैं, सब वहीं पे हैं। मैं भी चंदन कर लिया है। देखिए दोस्तों कैसा लग रहा है। हम भी माँ काली का चंदन टीका कर लिया है। इधर से प्रवेश करने वाला है, जो प्रवेश करके रिटर्न जो हो रहे हैं पूजा करके, उनका रिटर्न का है। जिनका पूजा हो चुका है वो रिटर्न हो रहे हैं इस रास्ते से। तो पूछने का मंदिर में है वो अलग रास्ता है।